बोला था दिखाएगा हाथी, निकली चीटी। चीटी? लगता है मामा जी की उम्र हो गई रे बाबा। ये कैसा आदमी लेके आया तू? हाँ, चीटी मामा जी क्या बोल रहे हैं? पागल है क्या ये आदमी? ए चाबी दे, ए ढीले, जरा डीजल डाल। ये माकड़ तोंडचिया, ये चालू हो जाएगा ना सपट हो जाएगा, पापड़ हो जाएगा। हट बाजू में। हट रे।